नमस्कार, मैं शोएब गाजी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी इंडिया। संत कबीर नगर के दनखटा थाना क्षेत्र में एक बुजुर्ग महिला की तबीयत बिगड़ने के बावजूद भी परिजनों और आसपास के लोगों ने उसकी सुध तक ना ली। जब इसकी जानकारी क्षेत्रीय एसडीएम को हुई तो वो तत्काल पुलिस फोर्स के साथ गांव पहुंचे और पीड़ित को सीएचसी ले गए, जहां उसका प्राथमिक उपचार करने के बाद जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया। मामले में एसओ ने बताया कि महिला को बुखार है और कुछ टीबी का भी अंश मिलता है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि महिला की हालत को सुधार हुआ है। एहतियात के तौर पर उसे जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया। सियर खुर्द का एक बुजुर्ग महिला है जो कि रात से ही वो पेशेंट उनका तबीयत खराब था, तो एम्बुलेंस से जो है यहाँ मलौली लाया गया और यहाँ एक्सरे हुआ उनका और जांच के बाद पाया गया कि उनको टाइफाइड है और टीबी का लक्षण है। तो इसको देखते हुए उनको जिले अस्पताल पे रेफर कर दिया गया। कोरोना जैसे और कोई सिम्टम नहीं पाए गए।